गाइस गुड मॉर्निंग। आप कैसे हो? मैं अच्छी हूँ। स्वागत करती हूँ प्रियंका जोशी के चैनल पे। और अभी बजे हैं सुबह के 7 और मैं बना रही हूँ यहाँ पे चाय। यहाँ मैंने दूध भी रख दिया पकने को और यहाँ मेरी चाय बन रही है। तो आप लोग बने रहिए चैनल में, जो भी अपडेट होगा आप लोगों को देखने को मिलेगा। आज जैसे कि संडे, तो संडे स्पेशल मैं मतलब पोहा बना रही हूँ। पोहा इसलिए कि उनको जाना है। और दूसरी चीज़ ना कि वो क्या बोलते, सब्जी रखी है तो मैं कुछ रोटी वगैरह बना लूँगी, पराठे या रोटी, तो खा लेंगे हम लोग। सही को दिया मैंने पोहा खाने को, तो सही को बोल रही है कि मुझे पोहा नहीं खाना है। एक्चुअली सही का इसलिए मन नहीं लग रहा है, बड़े पापा बड़ी मम्मी कहीं गए हैं इसलिए उनका मन नहीं लग रहा है, क्योंकि कुछ मन नहीं लग रहा। नहीं, याद आ रही, याद आ रही, याद आ रही। हाँ नहा लो फिर जाना। हमारा बहुत गंदा हो रहा है तो हम कर रहे हैं फ्रिज की सफाई। अभी जैसे भी होगी कर ले रहे हम दोनों जन, हम आरू। सही ने पहन ली यहाँ पे साड़ी। सही ने साड़ी पहन रखी। ये देखो सही की साड़ी कैसे भी दुपट्टे को लपेट लिया। गाइस यहाँ पे सही ने नहा के भगवान को झूला झुला रही हैं। हो गया। बहुत ज़ोर से धूप है, 2 बजे का समय, और देखो मेरा फ्रिज भी साफ़ हो गया है। और यहाँ मैंने सारी बोतल वगैरह भी जमा दी है, ये देखिए। इस यहाँ पे मेरा फ्रिज भी साफ़ हो गया, देखिए आप लोग। और मैंने ना ये जमा के सब रख भी दिया, साफ़ सुथरा कर दिया बिल्कुल। बहुत गंदा हो रहा था। और अभी ये टाइम है 2 बजे। तो गाइस बस अभी ना मतलब मैं थोड़ा सा सही को सुलाने गई थी, तो मैं भी थोड़ा सा सो गई, मेरी नींद लग गई थी। बाकी आज भी मुझे ना 2 से 3 बज गए काम करते करते, क्योंकि संडे के दिन ना बहुत काम रहता है, बहुत ज़्यादा। मैंने क्या थोड़ा फ्रिज भी साफ़ कर लिया, सोफे के थोड़े ये ऊपर के जो कवर हैं आपको दिख रहा है, ये सब भी धो दिए थे। बाथरूम भी धोना था, तो मतलब ऐसे बहुत सारा काम हो जाता संडे को एक्स्ट्रा, बहुत ज़्यादा। तो वो सब किया और उसके बाद मेरी थोड़ी सी नींद लग गई, तो मैं बस अभी उठी हूँ। अब उठी हूँ ना, तो बस थोड़ा सा सोच रही हूँ चाय पी लूँ, क्योंकि चाय इसलिए चाय नहीं पीने दिमाग काम नहीं करता है। तो बस मैं वो सोच रही हूँ कि चाय भी पी लूँ। और आप लोग प्लीज़ गाइस ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए जैसे आप लोग कर रहे हैं, इससे ज़्यादा प्लीज़ गाइस सपोर्ट करिए। आप लोगों के सपोर्ट की हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ना। तो आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करिए। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़ गाइस। आप लोगों की सपोर्ट की हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ना। इसीलिए तो चलते हैं गाइस, चाय बना लेते हैं, उसके बाद मिलती हूँ मैं आप लोगों को। आप लोगों को मेरी आवाज़ आती है या नहीं आती है? आती है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि आती है, क्योंकि क्या कभी कभी मैं बहुत धीमा बोलने लगती हूँ और कभी कभी बहुत ज़ोर से बोलने लगती हूँ, तो इसलिए तो प्लीज़ गाइस आप लोग बताना। तो गाइस मैं बनाऊँगी मतलब दाल बाटी। आज दाल बाटी बनाऊँगी क्योंकि आज संडे है ना। सुबह मैंने सिर्फ पराठे बनाए थे, क्योंकि सब्ज़ी रखी थी तो हम लोगों ने उसी से खा लिया था। और आज मैंने क्या फ्रिज का ना बटन दबा दिया। फ्रिज की सफाई तो करी पर बटन दबा दिया, उसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ जम रही थी, तो बस पूरे में पानी पानी फैल रहा है। सुबह से हम लोग समेट के हम परेशान हो गए हैं। और अभी बस दाल बाटी बनाती हूँ, तो आप लोग बने रहिए, जो भी अपडेट होगा आप लोगों को मालूम चलेगा। और गर्मी के हाल तो पूछो मत ही, कितने ज़्यादा है। यहाँ मैंने ले ली दाल, ये तुअर की अरहर की दाल है ना, ऐसे बोलते हैं इसको। और ये मैंने मूंग की दाल ले रखी है। मैं मिक्स ही बनाती, जब भी मैं बाटी बनाती ना तो मिक्स दाल ही बनाती। मिक्स से क्या थोड़ा और टेस्ट अच्छा आता है, इसलिए मिक्स बनाओ। और ये पीली वाली बनाओ ना, पीली वाली क्या जैसे दाल चावल बनाओ तो अच्छी लगती है। तो बस, तो आप लोग बने रहिए चैनल पे। गाइस यहाँ मैं बना रही हूँ, मैंने चढ़ा दी दाल। चलो उधर आलू उबल गए मेरे। तो मैं आप लोगों से ये कह रही हूँ, प्लीज़ गाइस आप लोग मुझे सपोर्ट करिए। आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। रियली मैं मतलब रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, बहुत ज़्यादा आप लोगों की सपोर्ट की ज़रूरत है। और ब्लॉग को ना आप लोग पूरा देखा करिए, स्किप मत करके देखा करिए। स्किप करके देखेंगे तो आपको कुछ भी नहीं समझ में आएगा। छोटा सा तो ब्लॉग बनाती हूँ, कभी रहता 8-9 मिनट का, बाकी छोटा छोटा ही ब्लॉग आता है। वैसे थोड़ा सा बड़ा ही बनाना पड़ेगा मुझे, 9 मिनट का। आप लोग देखेंगे ना, उसके लिए बिल्कुल दिल से धन्यवाद है, क्योंकि आप लोग मेरे लिए मतलब इतना टाइम निकाल के अगर ब्लॉग देख रहे हैं तो बिल्कुल दिल से धन्यवाद है। जो लोग मुझे सपोर्ट करते हैं ना उनके लिए तो बिल्कुल, क्योंकि टाइम नहीं होता ना किसी के पास, इसलिए। तो आप लोग बने रहिए, मिलती हूँ मैं थोड़ी देर से आप लोगों से।
मैं आपसे बात करने लगी और ये कबड़ा हो गया, जब तक मतलब दाल का पानी गिरने लगा। तो अब कोई बात नहीं, अब मैं सीटी ले लूँगी इसमें, जो भी हो गया हो जाता है ऐसा। खाना तो मेरा फिर जल ही जाता है जब मैं ब्लॉग शूट करती हूँ, कभी कभी होता है ऐसा। आप लोगों ने जैसे कि कल देखा मेरी जन्माष्टमी की पूजा, मतलब मैं इस तरीके से नहीं करती थी, बहुत पहले बहुत अच्छे से, मतलब सारा सामान मैं पहले ही ले आती थी। और इस बार ना हम लोग कुछ भी नहीं लाए थे, बस कल ही रात में मतलब ये नहीं थे तो ये आ रहे थे, तो मैंने बोला उनका कपड़े वगैरह ले आना। हम कुछ नहीं लाए थे इस बार, वरना हमेशा तो पहले से ही ले आते उनका सब कुछ सामान। इस बार कुछ भी नहीं लाए थे, क्योंकि जब मेरी इच्छा इसलिए नहीं थी कि मैं अकेली हूँ, ये भी नहीं थे। फिर तो ये आ गए थे पूजा के टाइम पे, और लेट ही होती पूजा तो, है ना। पर बच्चों का मन बहुत था मेरे कि नहीं करना है करना है करना है, तो फिर जैसा था जो था। बच्चों के लिए तो आप किसी के लिए कुछ करो या नहीं करो, बच्चों की तो हर चीज़ आपको करनी है। तो और मैं अकेली थी ना, तो मुझे लग रहा था रहने तो नहीं करना, है ना। और सिचुएशन अच्छी हो ना अपनी, तो सब चीज़ में मन लगता है कि हाँ यार करना है। जब अपनी ऐसी हालत है तो फिर मन नहीं होता करने का। मेरा तो नहीं हो रहा था, अब कोई अच्छा कहे या बुरा कहे, पर बस बच्चों के लिए फिर जल्दी जल्दी फटाफट उतने टाइम में ड्रेस मंगाई कृष्ण जी की और करी पूजा। जैसे भी सब अच्छा होता है ना, तो फिर ये लगता है कि हाँ यार करना है, सब चीज़ों अपना मन भी लगता है, टेंशन नहीं होती है। और अभी सिचुएशन हम लोग ऐसी चल रही है तो मन नहीं लगता कुछ भी करने में। पहले तो हम बहुत अच्छे से करा करते थे, तो ठीक है, पता नहीं कब तक ऐसा चलेगा। यहाँ मैं आलू की सब्ज़ी को करती हूँ फ्राई, जीरे से कर दूँगी, जीरे वाले आलू बना रही हूँ। गाइस यहाँ मेरी बन गई सब्ज़ी आलू की, आलू जीरा। तो मैंने इसमें हल्दी, धनिया, नमक, मिर्च और अमचूर पाउडर यही सब डाला, और कुछ नहीं डाला। और हींग डाल दी थोड़ी सी बस, और कुछ भी नहीं डाला। अमचूर ज़रूर आप लोग डाला करिए, बहुत टेस्टी बनती है सब्ज़ी। और गाइस हाँ, आप लोग ये ज़रूर कमेंट करके बताइए कि मेरी आवाज़ वीडियो में आती है या नहीं, बना मैं और ज़ोर ज़ोर से बोलना चालू करूँ। इसलिए क्योंकि मुझे लगता है मैं धीमे बोलती हूँ, मतलब ये घर में सब लोग बोलते हैं बहुत धीमे धीमे बोलते हो तुम, इसलिए मैंने कहा कि आप लोगों से पूछ लो एक बार। आवाज़ आती है तो ठीक है, नहीं आती है तो मैं और ज़ोर ज़ोर से बोला करूँगी, क्योंकि कभी कभी होता है धीमे हो जाती हूँ, कभी कभी तेज़ हो जाती है आवाज़, तो इसलिए आप लोग बताइएगा। इस मैंने ना बहुत छोटी छोटी बाटी बनाई, इसलिए कि फटाफट सीख भी जाएंगी, और छोटी बाटी सही रहती है। बाकी मैं मीडियम साइज़ की बनाती हूँ इतनी। और गर्मी इतनी लग रही है कि पूछो मत, सब साफ सुफ करके आई हूँ, तो अब सीख रही है। जब सीख जाएगी फिर आप लोगों को मैं दिखाऊंगी। तो गाइस आप लोगों का प्यार और आशीर्वाद मैं उनके लिए बोलती हूँ जो मेरे से बड़े हैं और मेरा ब्लॉग देखते हैं, तो उनके लिए बिल्कुल दिल से धन्यवाद। तो उनका आशीर्वाद और आप लोगों का प्यार और बाबा का आशीर्वाद, मतलब सब अच्छा हो ही जाएगा अगर आप लोगों का प्यार और आशीर्वाद रहा तो प्लीज़ गाइस आप लोग मुझे सपोर्ट करिए, आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है मुझे। गाइस यहाँ पे मेरी बाटियाँ सिक रही हैं अभी, कुछ मतलब देखो ऐसी हो गई है, मतलब रेड रेड, और कुछ अब पलटाऊँ इनको मैं। तो आप लोग बनी रहिए वीडियो में, जो भी अपडेट होगा आप लोगों को देखने को मिलेगा। मैंने पलट दी जैसे कि बाटी को, और ये सबसे छोटी बाटी है तो गरम, पर ये सबसे छोटी बाटी है, मैंने सही के लिए बनाई है। गाइस मेरा खाना ये तैयार हो गया, और लगा भी दिया मैंने आलू के लिए, क्योंकि उसको भूख लग रही थी, और खाना खाएंगे। और आप लोगों को ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें। जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज़ गाइस, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग सब्सक्राइब करें चैनल को और मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि मुझे ना आपके सपोर्ट की और प्यार के आशीर्वाद की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और मैं रुक रुक के इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मैं खाना दे रही हूँ सबको, इसलिए। इस ब्लॉग अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें। जो लोग नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ज़्यादा से ज़्यादा गाइस वीडियो को आप लोग ऐसे ही सपोर्ट अपना प्यार दीजिए। और मैं ज़्यादा अच्छे से मतलब लास्ट नहीं कर पाऊँगी क्योंकि सही को सोना है, तो आप लोग ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए। और आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की हम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है गाइस, प्लीज़ गाइस। तो मिलती हूँ मैं कल एक नए ब्लॉग के साथ।